दोस्तो आज के श्यूडियो में में मयक्रो मेक्स के नए स्मार्फवन माकस इवोक डूल नोट के बड़ेमब बात करने वाल हैं जोकि माक्रो मीक्स के द्वारर रेसेंटली लॉँज करें गया है भारत में तो दोस्तो बने रहे हैं अगर आपने हमेरे चैनलों को विटाफ सब्क्राइब नहीं किया है तो प्लेज सब्क्राइब किजिए क्योंकि हम आपके लिए रेगुलर लेटेशन आपका मिए स्मार्फों वीडियो एस्पेक्स काम लिजियर और अन्बॉक्सिंग वीडियो लेका डाते रहते हैं तो दोस्तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले हम लोग मैक्रोमेक्स इवोक डूल नोट के स्पेसिफिकेशन्स के बाए हम बात कर लते हैं तो दोस्तो शुरुआत करते हैं डिस्प्ले से दोस्तो मैक्रोमेक्स इवोक डूल नोट में 5.5 इंच की फूल एच्डी वाले डिस्प्ले दी गई है जिसके जो लूशन 1080 by 1920 पिक्सल का दिया गया है दोस्तो बात करें कैमरा की तो Macro Max Evoque Dual Note में 13 प्लस 5 मेगा पिक्सल का Dual Gear कैमरा दिया गया है जो की Dual Tune LED Flash के साथ आता है और साथ में इसमें 5 मेगा पिक्सल का Selfie कैमरा दिया गया है जो की Front LED Flash के साथ आता है दोस्तो बात करें स्टोरी जो रैम की तो Macro Max Evoque Dual Note में 3 GB और 4 GB की रैन दे गयी है और साथ में 32 GB की इंटरलर मेमोरी दे गयी है जिसे एपेक्स पैन कर सकते हैं 64 GB तक दोस्तो बात करें प्रोसेसर की तो Macro Max Evoque Dual Note में Mediatek का 675G रो प्रोसेसर दिया गया है दोस्तो बात करें सेंसर की तो Macro Max Evoque Dual Note में Exclerometer, Proximity और Emitate Light Sensor दिया गया है दोस्तो Macro Max Evoque Dual Note Metal Unibody Region के साथ आता है और इसको Home Button पे Fingerprinther Scanner दिया गया है दोस्तो बात करें बैटरी की तो Macro Max Evoque Dual Note में 3000 image की बैटरी दे गयी है जिसे आप रिवूंप नहीं कर सकते हैं और ये आपको Mix Usage पे एक दिन का बैटरी बैकप आराम से दे सकता है तो दोस्तो ये तो होगे इस Specifications की बात अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी प्राइस और अविलिबिलिटी की दोस्तो Macro Max Evoque Dual Note का प्राइस रखा गया है 9,990 रुपे और आप इसे 22 अगस्त से Flipkart से खड़िद सकते हैं इसके साथ इस वीडियो में दोस्तों हमें उम्मेद आपके वीडियो पसंद आवगा अगर आपके वीडियो पसंद आतके पेलाइक सिरुको और हमें चैनलों को प्लीस सफकाय कीए तब तक लिए धनवा दोस्तों मिलते हैं लाड़ू जाहिन वंदे मात्रम